Hello students, I am Sanjay Sindhu, teacher of English. Today I want to explain his first flight, written by Liam O. Flaherty. It is the part 1. Part 1. It is a story of young seagull. सीगल समुद्री पक्षी बोलते हैं जिसको हम, और ये एक जो है रेयर ही मतलब उधर पाया जाता है। और इट इज ए स्टोरी ऑफ यंग सीगल। स्टोरी क्या है कि होता क्या है कि एक बार सीगल्स जो मदर्स है, सी गिव सम एग्स, जैसे कि वो कुछ एक प्लेटो है, पठार है, लेज, एक समुद्र के अंदर जो किनारा होता है बाहर निकला हुआ एक पहाड़ का जो समुद्र के अंदर झुका होता है, उसके ऊपर कुछ वो एग्स देती है। एग्स मतलब कुछ अंडों को देती है। उसमें से जो थे वो उसके भाई, ब्रदर एंड सिस्टर, जो उससे यंगर थे, जो छोटे थे, वो उड़ जाते हैं और ये अकेला सीगल्स वहां अकेला रह जाता है। अब जैसे ही वो, ये पठार है, ये हिस्सा है, यहाँ पर ये है और ये सी है। जैसे वो यहाँ आता है उसको ये यहाँ उड़ने की सोचता है। ही अफ्रेड ऑफ फ्लाइंग, वो उड़ने से डर जाता है। बट बिकॉज ही नीडेड मोटिवेशंस, his family left alone on the ledge. उस पठार के ऊपर वो छोटे से पत्थर के टुकड़ा जो बाहर निकला हुआ था उसको लेज बोला जाता है। उस लेज के ऊपर उसको अकेला ही छोड़ जाते हैं। एंड दे टॉन्टेड आपको समझते हैं टॉन्ट करना, किसी को मतलब ताने कसना। स्कोल्ड डांटना। उसको उसके जो पेरेंट्स हैं वो उसको स्कोल्ड करते हैं, अरे उड़ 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 डांटते हैं, टॉन्ट करते हैं, तू कभी नहीं उड़ सकता, तू कभी नहीं कर सकता, तब कुछ नहीं कर सकता, इस तरह से स्कोल्ड। अनेबल टू फ्लाई, लेकिन वो उड़ नहीं पाता है, वो उड़ ही नहीं पा रहा है। बट मदर, यू नो वेरी वेल, मदर इज ए वेरी good role, have a good role in our society. Mother thought of a plan. उसने योजना सोची। She picked up a piece of fish in her beak. अपनी चोंच में उसने एक फिश का जो टुकड़ा था वो उठाया। And rub here and there on the ledge, और चट्टान के दूसरे किनारे के ऊपर उसको उसे रगड़ा। सीगल saw that, सीगल उसको देखा। He mad with hunger, भूख से बिल्कुल व्याकुल हो गया। आप बहुत भूखे हो, खाना सामने देख जाए और आप खा ना पाओ, वो हालत आप समझ सकते हो। आफ्टर सम टाइम सीगल्स मदर फ्लाई एंड केम टू नियर सीगल। ही थॉट दैट शी गेव हिम फूड, बट शी moved back. When she came to near, suddenly she moved back and seagull dived on the piece of meat.
falling outward and downward, बाहर की तरफ उल्टा पुल्टा ऊपर नीचे वो गिर रहा था. Spread his wings, अपने पंख फैलाए. Spread फैला दिए. Flapped, फड़फड़ाना, अब फड़फड़ा रहा था. He sure, ऊपर की तरफ उड़ना, नीचे की तरफ जाना, वो उड़ान भरना, वो कर रहा था. Fear is gone, अब उसके मन में कोई भय नहीं था, कोई भय नहीं था. And after some time, he bounced, he went, he stopped up on the floor of sea, green sea. An old family gathered there around him, cackles proudly, and they feed him turn by turn. They were feeding him turn by turn. After some time, so mother is very important role in the society, and the motivation is very important role in our society. So spread, here the some glossary कुछ very important word meanings है. Muster up, gathered, इकट्ठा करना. Swooped, pounced, उछलना. Preening, plunge, act of diving, उसके ऊपर गिरना. And starve, भूखा मरना. Skim, एकदम उसके ऊपर गोता लगाना. Blazing, burning, जैसे वो धूप के अंदर जो वहाँ पर था तो धूप के अंदर वो बर्निंग हो रहा था. प्रीनिंग होता है कि जब हम कॉम करते हैं ऐसे करके, ऐसे ही जो सीगल्स के फादर थे वो दूसरों को प्रीनिंग करते हुए वहाँ दिखाए गए थे. प्रीनिंग, कॉमिंग, वी कैन से दैट. तो दिस इज द फर्स्ट फ्लाइट एंड इट इज द, we can say it is a very big role of the motivations and depend on that कि पेरेंट्स जो हैं वो एक मोटिवेटर, टीचर एक मोटिवेटर के रूप में काम करें. बच्चे का जो कर्ज है उसको मस्टर करें, उसका हौसला बढ़ाएं और वो एक बहुत अच्छी उड़ान ले पाए, उछाल ले पाए और वो किसी भी काम को करने के लिए मतलब सोचें. इसलिए that is very important lesson to our society also, and I hope you will understand. You understood very clearly, and thanks a lot of time.